हो गया, फटाफट हो गया। हो गया। हो गया? मेरा मतलब है स्टूडियो तोड़ने का प्लान कैंसिल हो गया। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है बोलो। लेकिन एक शर्त पर, जब भी आप लोगों को स्ट्रॉन्ग मैन के साथ फोटो शूट करना होगा तो आप लोग मुझे फोन करना। वाह, क्या बात बोली है रंगा जी। रिश्ता तो दिल का होता है, खून का रिश्ता तो मच्छरों के साथ भी होता है।